आज मैं आया हूँ ग्राम पंचायत गिंगाड़ा, और जो गिंगाड़ा ग्राम पंचायत है वो ओसिया में है, ओसिया विधानसभा में है। और मैं गिंगाड़ा में लोगों आम जनता से मैं मिलकर आपके साथ शेयर करूँगा वीडियो। जो मेरा वीडियो पूरा देखे आर के मीडिया यूट्यूब चैनल और आर के मीडिया फेसबुक पेज पर। तो अपने अबार चुनाव आएगा 2023 का, लोगों में आ भी चल रही है कि भाई अबार धुएंधार अटे वोट वेला। तो लोगों में आ भावना है कि कई बीजेपी रे करिया कई कांग्रेस आ। तो अट आप रे गांव में क्या माहौल है सर? हमारा गांव में बीजेपी रे सर 99%। अच्छा, आप रो काई नाम होगा? हमारा नाम अचल सिंह है सर। अचल सिंह जी राजपूत राठौड़ सर। राठौड़। तो आप रे गांव में मतलब बीजेपी को बढ़िया माहौल है? प्योर माहौल है सर। तो 5 साल में दिव्या जी मदेरना अटे एमएलए हर आप ओशियर महीने दाव भी कर रहा है कि मैं हर घर पानी, हर घर बिजली, हर घर सड़क की व्यवस्था करी। तो थाने क्या लगे? कहीं नहीं है सर, झूठा वादा झूठी बोकली सरकार है। बस सिर्फ मतलब झूठा कर रहा है सब कुछ। हाँ, और विकास आप हम देख रही हो, आप आई हो देखियो कितो कोई विकास है कहीं नहीं। सड़कें देखियो आप? बिल्कुल देखी सर। सीढ़ी मैं हेली हूँ गिंगड़ा बीच में कच्ची सड़क है, काफी सालों पड़ी है। मैं भी लोग अटू आनिया ओशिया जावाना रोड दिक्कत आवे, हर ग्रामीण में क्षेत्र में चलने वाला लोगों की दिक्कत है। तो आप देखियो कड़ी के सड़क है, क्या सड़कों विकास सड़क देखिए आप कड़ी है, खाडा खोब सा पूरा बढ़िया है। और कोई पानी व्यवस्था नहीं, पीएचडी टिबेल या 10 सालों बंद पड़ी है। बिल्कुल कोई कहीं नहीं। तो पानी री पीली टंकियां क्या मैं गांव बना दी आप ग्राम पंचायत गिंगाड़ा में कहीं है? कहीं नहीं, कोई नहीं बढ़िया सर। बनी नहीं? हाँ, विवाद में पड़ी भाई, विवाद में गाली सर झूठी। कहीं विवाद हुआ साहब? पहला क्या पीएचडी जगह बनाओ। अच्छा, पीएचडी जगह आट आप नदी के आट बनाओ अते और फिर बाद में आप जातिवाद में आप रूट नदी का पंचायत लारे उठ कटी नहीं है दी हाल तक भाई हरू हुई कौन सा? अच्छा, आज नहीं दी हुई है। तो सरकार तो अब आचार संहिता में गिवी नहीं अब बात गिवड़िया आप अपन पत्तो ही है अपन भाई। तो आप लोगों ने जागरूक और आप रो 5 सालों वोट पड़े तो आप लोग आप रो प्रतिनिधि आप रो विधायक एडो चुनो जो आप रो एक फोन जाऊं ता उठा काम हुए। मारता में पूरे गांव और पूरी पंचायत रही तमन्ना है अब मोदी सरकार और बीजेपी सरकार लाने। मतलब मोदी जी का फैन हो? मोदी जी का पावर फैन है सर, पूरा गांव तो सब कुछ है। मोदी जी कहीं कहीं काम करे भारत में क्या लगे? मोदी जी उज्ज्वल योजना, घर घर लाइट, जनधन खाता, जल योजना और उज्ज्वल योजना, बिल्कुल, एंड प्रधानमंत्री आवास योजना, बिल्कुल, एंड आम किसान हर एक चीज रो फायदो घर बैठो मिल रही है सर। अच्छा, एंड वा केवीसी के किसान मिल रही है 70 साल नहीं ये जगह आज मिल रही है। क्रेडिट आज पीएम आज मिल रही 6,000 24,000 किताबें मिल रही है पूरा ही। और आप बीजेपी में पूरा खुश हो? हाँ, बीजेपी में पूरा खुश हो। सरकार आप किन बनाना चाहो, किन देखनी? बीजेपी सरकार सर। अच्छा, तो आप रे जगो 200 विधानसभा में ओशिया भी भेड़ी है तो ओशिया आप विधायक किन चाहो? तो आप रो देखो पार्टी पहले किन करे और पार्टी रे साहब बीजेपी जो निर्णय ले वो मन मंजूर है। कहना मतलब आप तो पार्टी रे कमल रे फूल रहते हैं। अगर पार्टी टिकट दे दे भैराराम जी प्योर है जी, हमारे यहाँ से पहले रहे हुए हैं विधायक और उनके फैन है जी। और पार्टी टिकट देगी जो निर्णय करेगी वो हमें कार्यकर्ताओं को मंजूर है। बिल्कुल, कहना मतलब बेरजिन दई या दूजन दो कोई बीजेपी दो, बीजेपी को अगर कमल को फूल कोई ले रहा है हाथ आप पार्टी एकजुट हो सब हाथ जोती यानी जीता ताजा वोट पूरा तन मनो आप तन मन और धन। अपने अट गिंगाड़ा ग्राम पंचायत में कितना वोट है? जगह ग्राम पंचायत है अपने और ग्राम राजस्व गांव गिंगाड़ा इंग में कितो अपने वोट है? 25,000 वोट है। 25,000 वोट है। तो आप कितना मजबूती हूँ आप कह रही हो बीजेपी दावो कर रही है तो बीजेपी ने आप कितना वोट पड़ेला? आप ज्यादा गिंगाड़ा पंचायत में बीजेपी कम से कम 2,200 वोट पड़ेंगे। अच्छा, मतलब 25,000 में 2,200 आप एक तरफा बीजेपी के खाते में डाल रहे हो? बीजेपी खाते में। तो आपने आई कहना चाहो मैं लोग मारे माते भी आरोप लगावे कई तो कहे कांग्रेस में बिक्यूड़ा होते हैं, कई कहे बीजेपी में बिक्यूड़ो। तो मारो वही कहना है थाने 5 साल हूँ भाई मौको मिले सरकार चुनन रो उम्मी गलती कौन करो? उम्मी गलती कर 5 साल पिस्ता होना पड़ी सर। बिल्कुल बिल्कुल आगे पिस्ता आ रही हूँ लार लगाऊं करियर जग देख पिस्ता आ रही हूँ। जनता अब जागरूक है, होशियार है। मारो कहने का मतलब आई है कि मैं हर गरीब और 36 कौम लोगों की बात आप तक जनता आम जनता तक पहुंचावा बेबाकी हूँ। माने कोई एक रुपये ही कुणी नहीं दे चावा नहीं। तो मारो वो कहना है मतलब कि आप कोई दबाव में नहीं कह रही हो? नहीं कोई दबाव नहीं, खुले स्वतंत्र, कोई किसी का दबाव नहीं।
मतलब आप रहे हैं साहब, स्वतंत्र है जनता आप जनार्दन। मन री बात करिए। पूरी मन रही जनता स्वतंत्र है, सब होशियार है। बिल्कुल काको साहब, आप भी कहीं विचार आपका? बना पढ़ी लिखे है देश साहब। क्या ना आपने लागे बढ़िया? मन तो साहब बढ़िया सरकार तो है, अच्छा आदमी उन्हें छोड़ो बस। बिल्कुल कहने का मतलब है जनता दुख नहीं पावे 5 साल और जनता रो काम और जनता री आवाज। बिल्कुल बिल्कुल आई बात है साहब। आई बात है, जगह हाथ सरकार बने बिंग हाथ रहे हो तो अपन भी बड़े जगह हाथ है हाँ साहब। बिल्कुल। आप कहना मतलब बीजेपी हाथ हो कुल मिला। बिल्कुल बहुत बढ़िया साहब। मैं आज गिंगड़ा आयो, आप भाई साहब क्या लगे आपने? बीजेपी मॉल बहुत अच्छा चल रही है बे। अच्छा, और आप भी बीजेपी हाथ हो? तन मन अच्छा, कोई भी नहीं बीजेपी किन बेरा राम जी ने देवे तो सही रहे, कोई और भी नहीं रहे? कोई भी हमारे लिए सब अच्छा आदमी है, कोई भी बीजेपी से खड़ा हो हमको उसको वोट देंगे। कहने का मतलब आप रो वही है कि आप किने भी टिकट देवे अटे बीजेपी कमल रो फूल आवे लेर भी हाथ हो। वही रहा था तन मन से। और राजस्थान में भी आप रो कड़ी जुड़े, राजस्थान में और पूरे भारत में अगर आवे तो आप रो काम भी बढ़िया हुए। बहुत अच्छा होता है। बिल्कुल कहने का मतलब कुल मिला आप बीजेपी तन मन हाथ हो। बीजेपी के साथ है। काको सा आप रो भी विचार बढ़िया है। आवाज तो कौन बना? आप बीजेपी में चाहो? बीजेपी कहने का मतलब बीजेपी हाथ हो आप पूरा? बीजेपी बिल्कुल सब साथ में। अच्छा, कोई ने भाई टिकट देवे बीजेपी आप पूरा? कोई टिकट तो आप बीजेपी देना हो। कहने मतलब बीजेपी रो मोल आप गाँव में बढ़िया है? सब मॉल पूरा 90% 90% बीजेपी रो है। बाबे जी रुकणो, बाबे जी थोड़ो कहीं कोई गले में शिकायत है तो बाबू जी कह रहा है अट गिंगड़े माँ एक तरफा बीजेपी रो है, बहुत बढ़िया मोल है। और मैं लोग बीजेपी रा किने भी टिकट देवे तो मैं लोग हाथ रहे वाला और मारी सरकार बने, जनता की सरकार बने और तो मारो काम भी वेर। आ बात माने जनता अट कह रही है। मैं आर के मीडिया सोशल मीडिया के माध्यम आपने बात सुना रही हूँ। गाँव ढाणी री अंतिम छोर तक मैं जावा, लोगों मिला भी हाँ, लोगों रो मानस जाना। लोग आ चाहे कि भाई मारी सरकार बने और मारो प्रतिनिधि बने और मारी सरकार बने तो मारो सरकार में काम हुए। आ लोगों री भावना है। मैं लोगों मिला, बाबे जी भी आई भावना सबरी बिल्कुल हर आदमी सबरी भावना आई है। आई भावना सबरी के बढ़िया काम हुए। 36 को हमारा लोगन हाथ लेर सरकार चला बिंग में हाथ पूरा तन मनो। भाजपा बीजेपी 300-250 कोई कांग्रेस है। अच्छा, कहने का मतलब 2500 वोटा में 300 350 गिन लो या 400 गिन लो, बाकी पूरा वोट एक तरफा 2100-2200 बीजेपी ने पड़े। हाँ, तो बीजेपी को एमएलए अजय कोई टिकट फिक्स मिलियो नहीं है तो आप किन चाहोगे? बेरा राम जी मिले, रामन्यास जी ने मिले या महेंद्र सिंह जी ने मिले या सिमू जी का फूल कहने का मतलब आप कमल रो फूल कोई भी ले रहा है तो आप लोग माने कोई भी हो कैंडिडेट कलम के फूल पे बट। बना साहब भी बड़ा आया है तो मैं आऊँ मिलूँ, आरी कहीं भावना है और अट में आज गिंगड़े में आया, लोग री भावना जाना और आगे चुनाव भी 23 का आएगा तो आप री कहीं राम राम सा राम सा आप रो कहीं ना हो कम भवानी सिंह सा भवानी सिंह जी कहीं जा राठौड़ राठौड़। तो आप रे गिंगाड़े रे महीने अबे जगी चुनाव आएगा है और भारतीय जनता पार्टी दावो कर रही है, बीजेपी है दावो कर रही है और कांग्रेस भी दावो कर रही है कि मैं जीत रही हूँ। तो आपने अट गाँव में क्या बढ़िया लगे? अट बीजेपी रो मोल है सा। अट बीजेपी रो मोल है क्या? करे एक तरफा मोल है? एक तरफा